अस्सलाम वालेकुम भाई। ये मैंने थोड़ा छोटा सा अपना सेटअप स्टार्ट करा है। ठीक है आप लोग। मैंने थोड़े से बर्ड्स वगैरह रखे हैं। मैं पर छत पे मैंने बकरे वगैरह भी रखे हैं। इंशाल्लाह ताला भी मैं आपको विज़िट कराता हूँ। ठीक है। और ठीक है इंशाल्लाह अपकमिंग और बर्ड्स लाने हैं मुझे, तो वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊँगा। ठीक है। ये हमने बकरे लिए माशाल्लाह से।